आइए हम देखते हैं सिका पॉलीसल्फाइड गन ग्रेड की डाटा शीट को। इसको देखने से हमको पता चलेगा इसको कहाँ यूज करते हैं, किस तरह यूज करते हैं। देखिए, इसको हम प्री का कंक्रीट एलिमेंट्स में यूज कर सकते हैं, डैम, रिजर्वायर, वाटर प्लांट्स, रेसिडेंशियल एंड कमर्शियल बिल्डिंग में भी यूज कर सकते हैं। आजकल सबवे, ब्रिज, कल्वर्ट, टनल, रिजिड पेमेंट ऑफ हाईवे, एयरपोर्ट, रनवे, etc और कहीं एक्सपेंशन जोन में भी इसको यूज कीजिए। इसका पैकिंग को देखिए, इसको दो भाग में है, पार्ट ए पार्ट बी। पार्ट ए 3.68 kg रहता है और पार्ट बी रहता है 0.32 kg में, तो टोटल 4 kg रहता है डब्बा। कलर इसका रहता है घेरे पेस्ट। इसका सेल्फ लाइफ है 12 मंथ। और ये आगे देखते हैं मिक्सिंग रेशियो, इसका देखते हैं किस तरह हमको इसको मिक्स करना है। तो पार्ट ए पार्ट बी, तो पार्ट ए 92 रेशियो बाई 8 में होता है वेट के हिसाब से। मिक्सिंग देख लीजिए इसका। अच्छा, पोर्ट लाइफ, इसका पोर्ट लाइफ है 90 मिनट। 90 मिनट के अंदर ही हमको इसका मिक्सिंग करके इसको यूज कर लेना चाहिए, नहीं तो इसको आइए आप देखते हैं हम लोग इसको मिक्सिंग किस तरह करते हैं। देखिए, ये वर्कर ये मिक्सिंग कर रहा है, ये देखिए खुले हाथ से मिक्सिंग कर रहा है, लेकिन इसको हम लोग खुले हाथ से मिक्सिंग नहीं करना चाहिए। लेकिन एक सुविधा ये अपना बना लिया है, शैम्पू से पानी में घोर के बार बार ये हाथ को धो रहे हैं, क्योंकि ये हाथ में लग जाने पर ये हाथों से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये वर्कर अपने अंदाजा से मिला रहे हैं, लेकिन इसका प्रोसेस है वेट के हिसाब से मिलाना चाहिए। ये पुराना वर्कर है, इसलिए अपने अंदाजा से इसको मिला ले रहे हैं। अपने हाथों की सेफ्टी के लिए इस तरह का कलम किया। देखिए, ये केमिकल पूरी तरह से मिक्स होने के बाद ये ग्रे कलर का हो चुका है। देखिए, अब वर्कर केमिकल को किस तरह क्रैक में लगा रहे हैं। देखिए, प्लास्टर का क्रैक हो या कंक्रीट का, इसको लगाना से कंक्रीट में क्रैक तो मिट जाता है, उसके बाद मजबूती आ जाता है। स्पेशल रिपेयर में यदि कोई एक्सटेंशन जोइन हो, क्रैक हो या पानी का सीपेज हो रहा है वर्षा के समय, इस सब में कौन कौन सा केमिकल यूज करें और किस तरह हम काम को करें, इस सब के बारे में जानने के लिए जितन कंटर सिविल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप घर की लाइफ को और कुछ सालों तक बढ़ा सकें। आप सभी को जितन कंस्ट्रक्शन सिविल की ओर से धन्यवाद। ये वीडियो सभी सिविल डिपार्टमेंट या सिविल इंजीनियरों या सिविल से काम करने वाले कोई भी ठेकेदार हो, ये वीडियो को शेयर करें। आप सभी को धन्यवाद।